अगो भाई, क्या हुआ? पिछले 2 दिनों से फ्रिज में बर्फ ही नहीं जम रहा। लाइट नहीं होगी लाइट 24 घंटे है और बर्फ जमने के लिए सिर्फ 4 घंटे लगते। तो अब क्या करें? अब क्या, फ्रिज वाले के पास जाइए और ये फ्रिज वापस दे दीजिए उसको। वो वापस लेगा? 4 साल हो गए इसको। क्यों नहीं लेगा? यहाँ पे देखिए ना, 10 ईयर की वारंटी। वारंटी है वो, गारंटी नहीं। वारंटी हो या गारंटी एक ही होता है। मैडम, वारंटी और गारंटी में बहुत फर्क होता है। आप मुझे यहाँ पे बैठे बैठे फर्क मत समझाइए, इसको लेके जाइए और वापस दे दीजिए। शर्मिला, ये देखो, मैं इतना बड़ा फ्रिज अभी लेके नहीं जा सकता। तो फिर इसको देखिए क्या हुआ है। उठिए। सुख चैन से कभी इंसान को बैठने ही मत दो तुम। आपको सच में आता तो है ना? शर्मिला मैडम, अगर मुझे आता तो मैं यही काम नहीं करता। तो क्यों आए देखने? चुपचाप बैठते वहां पे, हीरोपंती करने की क्या जरूरत है? आता जाता कुछ नहीं, मैं देखता हूँ।